All of you. Good morning, sir. Today we have to see the viroids, prions, and lichens. These three positive things. How their importance in the biological system or in the living world. At first, viroids. Viroids means what? Viroids. Viruses से अलग है या viruses ही है? ये हमें देखने का है. तो वायरॉइड्स क्या होते हैं और वायरसेस की तुलना में उनमें क्या फर्क है ये हम आइडेंटिफाई करेंगे. इसमें हमें समझ में आएगा कि कैसे डिफरेंट है वो वायरसेस. तो देखिए वायरॉइड्स को डिस्कवर किया है टियोडोर डाइनर ये साइंटिस्ट का नाम है. इसने वायरॉइड्स को पहली बार डिटेक्ट किया और इस वायरॉइड्स से डिसीजेस भी होते हैं प्लांट्स में ये उसने आइडेंटिफाई किया. तो ये वायरस का हम जब शेप देखते हैं तो वायरसेस के शेप से ही ये कैसे स्मॉलर है. स्मॉलर देन वायरसेस. वायरॉइड्स आर स्मॉलर देन वायरसेस. और क्या फर्क है? वायरसेस से ये छोटे है साइज में और इनका जो जेनेटिक मटेरियल है दैट जेनेटिक मटेरियल इज फ्री. आरएनए फ्री है इसमें. वायरसेस में हमने देखा है कि जेनेटिक मटेरियल कैसा रहता है? पैक्ड रहता है. करेक्ट. प्रोटीन कोड रहता है ना, कैप्सिड वगैरह देख लिया हमने. तो इसमें जेनेटिक मटेरियल कैसा रहता है? फ्री रहता है. यानी प्रोटीन कोड जो है वो लैक रहता है, नहीं रहता है. और व्हाट अबाउट द जेनेटिक मटेरियल आरएनए? इसका जो जेनेटिक मटेरियल आरएनए है वो मॉलिक्यूलर वेट वायरसेस के जेनेटिक मटेरियल से कैसा रहेगा? कम रहेगा. व्हाट एवर द मॉलिक्यूलर वेट ऑफ द आरएनए दैट इज लेस देन द वायरसेस. वायरसेस का जो आरएनए उसका मॉलिक्यूलर वेट ज्यादा रहेगा तो वायरॉइड्स का कम. और ये कौन सा डिसीज प्रोड्यूस करता है तो ये ध्यान में रखिए नीट के लिए भी. पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिसीज जो होता है, पोटैटो में हम आलू कहते हैं. करेक्ट. तो इसमें जो पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिसीज जो फैलता है ड्यू टू विच फैक्टर? वायरस और वायरॉइड. वायरॉइड से फैलता है. वेरी गुड. अभी हम देखते हैं नेक्स्ट जो कॉजिटिव एजेंट है जिससे भी डिसीज फैलते हैं. तो दैट नेम इज कॉल्ड प्रायंस. PRIONS prions. So what actually these prions do on which part of the human being or maybe the other animals, cattle, this disease affects on which part? That is the main important thing. These prions affects on our neurological system, nervous system. Means brain, spinal cord that get affected by these prions. Neurological infection disease. Infection, that is the infective agent. That causes the infection, but which part? Brain, nervous system. And how are these prions medically? Scientists found these are nothing but the proteins, but which are causing the disease. Proteins are good for our body. We take the paneer, soya bean, many people take the non-veg also that gives the protein that is good for the body. But when these protein get infolded or abnormally folded, प्रोटीन का फोल्डिंग उनका शेप जब बदल जाता है तो खतरनाक बन जाते हैं, डिसीज प्रोड्यूस करते हैं. उसी को कहते हैं प्रायंस. दिस इज नथिंग बट एनी पॉजिटिव एजेंट बट एबनॉर्मली फोल्डेड प्रोटीन. प्रोटीन के शेप क्या हो जाता है? बदल जाता है उसका नॉर्मल शेप. नॉर्मल शेप में तो बॉडी के लिए फायदेमंद है. उसका शेप बदल जाने के बाद में क्या क्रिएट करता है? वो डिसीज क्रिएट करता है. कहां अफेक्ट करता है? न्यूरोलॉजिकल सिस्टम पे. और इसमें ये जो डिसीज है BSE bovine spongiform encephalopathy. Bovine spongiform encephalopathy. This is the short form. This is called mad cow disease. In USA, United States, foreign countries, this disease occurs. India may be rare. And this disease affects on the brain. Okay, nervous system structure changes. And due to that, abnormal behavior occurs in the animals. So we can say the mad cow disease. And the next disease due to same prions occurs in human being. That is called CR-Jacob disease. CR-Jacob disease or CJD. JD means Jacob disease. But what is this CR? Creutzfeldt. CR, short form CR, the long form not given in the NCERT, but you know for the NEET exam. That is called Creutzfeldt.
this disease occurs in the human brain, and definitely in this Jacob disease also in human. On which part that affects? Neurological system, nervous system. And there is abnormal structural changes in the brain, dementia, memory loss, pruti bhansh hum bolte hain, memory loss ho jati hai. And even the person can, the person, the death of the person takes place due to this Jacob's disease. And this is about the prions. Now come to the lichens. Lichen is the union of two living beings. Which two living beings? And these two living beings are benefited from each other or harmful from each other? Both are benefited to each other. साथ साथ चलने का और एक दूसरे को मदद करने का, आगे जाने का, करेक्ट ना? ये धोरण है. इसको सिंबायोटिक एसोसिएशन कहते हैं बायोलॉजी में. कौन सी एसोसिएशन? सिंबायोटिक एसोसिएशन. इसमें म्यूचुअली यूजफुल एसोसिएशन, जैसे दो फ्रेंड है, अच्छे फ्रेंड है, एक दूसरे को फायदा होता है, तो इसमें अल्गी और फंगा दोनों मिलके लाइकेन बनता है. लाइकेन जब हम ऑब्जर्व करेंगे तो उसमें अल्गी भी है और फंगा भी है, दोनों मिलके क्या बनता है? लाइकेन बनता है. तो अल्गी का जो पार्ट है लाइकेन में, उसको क्या कहते हैं? फाइकोबायंट. ध्यान में रखिए नीट के लिए. और फंगा का जो पार्ट है उसको कहते हैं माइकोबायंट. केयरफुली रिमेंबर इन माइंड द डिफरेंस. And how this benefited? Algae क्या करते हैं? Algae खाना बनाते हैं. That having the green pigment ना. और वो खाना fungi को काम आता है. Algae को भी काम आता है, fungi को food. और इसके बदले में fungi क्या करता है? Algae को shelter देता है. जैसे मकान देता है. एक का मकान, एक का खाना. दोनों का फायदा. Correct ना? You are getting? This is the lichens. और lichen की खासियत है. अगर इंडस्ट्रियल एरिया है, अगर पोल्यूटेड जगह है, तो उस जगह हमें लाइकेन नहीं दिखाई देगी. अगर कोई इंडस्ट्री है, थोड़ी मात्रा में भी उस इंडस्ट्री से सल्फर डाइऑक्साइड रिलीज हो रहा हो, आपको मालूम है ताजमहल की ब्लैकिश स्पॉट्स ऑफरिंग ऑन द ताजमहल ड्यू टू सल्फर डाइऑक्साइड. मथुरा आयल मिल है उसके नियर बाय, अफेक्ट हो रहा है. तो ये सल्फर डाइऑक्साइड का थोड़ा भी अगर प्रमाण है, इंडस्ट्रियल एरिया है, तो वहां हमें लाइकेन नहीं दिखाई देगा. यानी लाइकेन हमें दिख रहे हैं तो हम कहें व्हाट वी कैन गेस बायोलॉजिकली साइंटिफिकली, दिस इज द पोल्यूशन फ्री एरिया और पोल्यूटेड एरिया. पोल्यूशन फ्री एरिया, वेरी गुड. इन दिस वे वी हैव सीन दिस स्मॉल स्मॉल पार्ट्स ऑफ योर 11th क्लास चैप्टर बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन. वायरॉइड्स, प्रायंस एंड लाइकेन्स. रिमेंबर दिस फॉर द नीट एग्जाम. मेमोराइज दिस. थैंक यू.